मैंने पिंक बाइक पे अभी तक लड़की कोई नहीं देखी। जो मैंने एक बार नहर पे देखा, लड़के बैठे हुए थे। एक घर के पास देखा जहाँ सिस्टर के घर, वहाँ पे एक अंकल चला रहे थे पिंक बाइक। मज़ीद वीडियो देखने से पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करें ताकि आप तक हमारी आने वाली वीडियोस बर वक्त पहुँच सकें। मुझे बाइक मिली थी तो मैं इंडिपेंडेंट होना चाहती थी, लेकिन अभी तक मैं इंडिपेंडेंट नहीं हूँ। कुछ ऐसे भी थे एप्लीकेशन, वो एप्लीकेशन उन्होंने इसलिए अप्लाई की थी कि बाद में उनके हस्बैंड चलाएंगे। स्टार्टिंग में मैंने चलाई है, ट्रेनिंग की है, लेकिन वो थोड़े फैमिली इश्यूज़ थे। मैं अभी भी सिस्टर की तरफ चलाती हूँ, बाइक मेरी सिस्टर की तरफ है, मैं वहाँ पर चला रही हूँ। ऑन रोड ख़ास तौर पे मेल पर्सन्स की ट्रेनिंग होनी चाहिए कि प्लीज़ आप इनको आगे आने दें, इन्हें बर्दाश्त करें। ये था जब चलाना शुरू हुई हूँ, बिगनर थी, अभी प्रैक्टिस में थी। लोग बहुत डिस्ट्रैक्ट करते थे, आपको मतलब सामने डिस्ट्रैक्ट करेंगे, लड़की जाए रुक जाए या गिर जाए। एक बार ऐसा था कि मैं बाहर जा रही थी, सामने गाड़ी थी, तो कोई लड़का था बैठा हुआ, तो उसने मिरर से देख लिया लड़की है, कोई साइड पर ट्रैफिक थी, वो वहीं पे रुक गया। ना आगे जा रहा था ना वो पीछे हो रहा था, साइड पर जगह थी। तो मैं वहाँ से ऊपर जैसे हुई हूँ, वो जैसे उसने गाड़ी स्टार्ट कर ली। तो मतलब इस तरह के इशू है। और अगर कभी रात को जाना हो, अगर पेरेंट्स हो घर में, फैमिली में, वो कहेंगे कि छोटा भांजा भांजी उसको बैठा के ले जाओ पीछे। मतलब रात को भी लड़की अकेली नहीं जा सकती। ऑन रोड आप देख ही रही हैं कि कुछ हमें जो नज़र आ रहा है कि मेल पर्सन उसको राइड कर रहे हैं। ये बहुत बड़ा ड्रॉबैक हम इसको समझते हैं फीमेल्स के लिए। या कहीं जाना है, कॉलेज, स्कूल, किसी भाई को कहना पड़ता है, या किसी के बहन भाई नहीं होते, बहनें ही होती हैं, वो चलाती हैं। और यहाँ कुछ स्पोर्ट करने वाला हो तो वो चलाती हैं। उनको चाहिए कि उनको ट्रेनिंग के साथ उनके पेरेंट्स को भी एक उनको लेक्चर देना चाहिए, एक सोसाइटी लेक्चर होना चाहिए। तो खुद ही इंडिपेंडेंट बनाए और बताएं कि उन्होंने सोसाइटी से कैसे डील करना है और अपने आप को कैसे सिक्योर रखना है।